ये जी हम सेकंड टाइम वाला पानी डाल रहे हैं इनको। तकरीबन 3:15 साढ़े 3 का टाइम है इस वक्त। अच्छी तरह डेली बेसिस पे हम अच्छी तरह वॉश करते हैं। ये देखिए, और इसमें हम आज शामिल करेंगे ये एरिनेक। कुछ बर्ड्स जो है उनको हल्का फुल्का फ्लू जो है लगा हुआ है, उनकी स्नीजिंग वगैरह स्टार्ट है, छींकें वगैरह आ रही हैं उनको, तो ये आज डालेंगे। और ये जो है ये वीकली तकरीबन दो बार कोई 2 दिन रख लें हफ्ते में, और इसको यूज़ करना चाहिए। आजकल जो मौसम चल रहा है, ये पूरा दिसंबर और जनवरी जो है ना, ये हफ्ते में 2 बार देना चाहिए। तकरीबन जो है ये 3 ml, ये 8 लीटर वाले बर्तन में 3 ml डोज काफ़ी है, हफ्ते में 2 बार। क्या लगता